अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने लिए जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो है मटन वाइट कौरमा। ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं होता, बहुत मज़े का टेस्ट होता है और डिफरेंट टेस्ट होता है इसका। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। ये 2 मीडियम साइज़ की प्याज है, मैंने ली थी, इसको मैंने चॉप किया हुआ है। 2 हरी मिर्चें हैं बड़ी, इसको भी मैंने चॉप किया हुआ है। तकरीबन 10 से 12 ये बादाम है, इनको मैंने छील के छिलका इसका मैंने उतारा हुआ है। और इसको तकरीबन आधे कप दूध में हमने, ये आधा कप दूध है, इसमें हमने इसको ब्लेंड करके इसका पेस्ट सा बना लेना है। ठीक है जी। 5 टेबल स्पून मैंने दही लिया है। 4 टेबल स्पून ये ऑयल है। ऑयल मैंने 4 टेबल स्पून इसलिए लिया है क्योंकि हमें क्रीम भी इसमें ऐड करनी है, तो क्रीम भी अपना ऑयल छोड़ती है, तो इसलिए 4 टेबल स्पून आप ऑयल लीजिएगा। अगर हमें कमी लगेगी तो हम और ऐड कर लेंगे। तकरीबन 5 टेबल स्पून ही क्रीम है। 1.5 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट है। हाफ टी स्पून सूखा धनिया है, ये मैंने कूटा हुआ है। हाफ टी स्पून सफ़ेद मिर्च है। हाफ टी स्पून काली मिर्च है। हाफ टी स्पून ये मैंने कुटा हुआ ज़ीरा लिया है। और हाफ टी स्पून ही जावित्री जायफल का ये पाउडर है। ठीक है जी। ये 4 ग्रीन इलायची हैं। ये एक बड़ी इलायची है। 8 से 10 दाने काली मिर्च के हैं। 4 से 5 लौंग है। ये 2 दालचीनी है, मैंने पीसेस लिए हैं छोटे। और तकरीबन 2 पीसेस मैंने ये तेज़पात के पत्ते के छोटे छोटे 2 पीसेस लिए हैं मैंने। ये तकरीबन 5 गिलास मैंने पानी डाला हुआ है पतीली में। अब इसमें हम गोश्त ऐड करेंगे। तकरीबन आधा किलो गोश्त है। हाफ टी स्पून नमक। अब इसको हम पकने के लिए छोड़ देंगे। हमने तकरीबन 30 से 40 मिनट इसको पकाना है। ये गोश्त हमारा गल चुका है अच्छे से। अब हम इसका मसाला रेडी करते हैं और फिर ये गोश्त हम इसमें ऐड करेंगे, फिर मैं आगे आपको दिखाती हूँ। ऑयल मेरे पतीली में डाल दिया है और थोड़ा ये गर्म हो गया है। अब इसमें भी साबुत गरम मसाले जो हमने रखे थे ये ऐड करेंगे। ये प्याज और हरी मिर्च पकेंगे। इसे हमने ब्राउन नहीं करना, बस हमें 2 मिनट तक इसको पकाना है। देखिए 2 मिनट तक मैंने इसको अच्छे से प्याज को भून लिया है। हमने इसको ब्राउन नहीं करना, तो 2 मिनट तक अच्छे से पकाना है। अब इसमें हम लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे। थोड़ा कम पकाएंगे। ये गोश्त हमने बॉईल करके रखा हुआ था, ये अब इसमें ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें हम बाकी मसाले ऐड करते हैं। ये दही, ये सूखा धनिया हम इसमें ऐड करेंगे। वाइट पेपर, ब्लैक पेपर और कुटा हुआ ज़ीरा। जावित्री जायफल का जो पाउडर ये हमने रखा हुआ था ये हम दम पे डालेंगे। तकरीबन 10 मिनट के लिए इसको हम हल्की आंच पर छोड़ देंगे।
ये देखिए, इसका जो दही हमने इसमें डाल के इसको 10 मिनट के लिए हमने छोड़ दिया था, तो ड्राई हो चुका है दही का पानी वगैरह। अब इसको हम 3 से 4 मिनट अच्छे से भून लेंगे। भूनने के दौरान ही देखिए हमने बादाम को दूध में ब्लेंड कर लिया है। आप चाहे तो पानी के साथ भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ये भी हम इसमें इस वक्त मिक्स कर देंगे, और साथ ही क्रीम ये हम इसमें डाल देंगे। तकरीबन 2 मिनट मज़ीद हम इसे और भूनेंगे। बॉईल करते हुए मैंने गोश्त में ½ टी स्पून नमक डाला था। मुझे अभी मैंने थोड़ा टेस्ट किया तो मुझे नमक थोड़ा सा कम लगा है, तो मैं थोड़ा सा नमक तकरीबन ½ टी स्पून के बराबर नमक इसमें और ऐड कर रही हूँ। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से भून लिया है, तकरीबन 2 से 3 मिनट मैंने इसको अच्छे से भून लिया है। तकरीबन ½ गिलास में इसमें पानी डाल रही हूँ। और साथ ही जावित्री जायफल का जो हमने पाउडर रखा था वो भी इसमें ऐड कर रही हूँ। तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हम इसको हल्की आंच पर रख देंगे, ताकि इसका ऑयल वगैरह जो मलाई से ऑयल निकलेगा वो सब ऊपर आ जाए। फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसमें निकाल के। ये लीजिए, मज़ेदार मटन वाइट कोरमा रेडी है। बहुत सिंपल और बहुत मज़ेदार रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो अपने फैमिली में, फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। अगली बार फिर मुलाकात होगी एक नई डिश के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।